अनोखी दोस्ती, किसान, बंदर और कुत्ते का साथ। जब किसान, बंदर और कुत्ता बने परिवार, हंसी, खेल और भावनाओं से भरी कहानी। हरे भरे खेतों के बीच बसे एक छोटे से गांव में रामू किसान रहता था। उसका घर साधारण था, लेकिन उसका मन बड़ा था। खेतों में हल चलाना, फसल देखना और सूरज की किरणों के साथ काम करना उसकी दिनचर्या थी। लेकिन उसके साथ दो खास साथी थे, बंदर और शेरू, कुत्ता। बंदर शरारती था, कभी रामू की टोपी छीनकर भाग जाता, कभी पेड़ से कूदते हुए उसके कंधे पर आ बैठता। दूसरी तरफ शेरू बड़ा वफादार था। खेत में कोई परिंदा भी घुस जाए तो भौंककर भगा देता। रामू मुस्कुराकर कहता, तुम दोनों तो मेरे खेत के राजा हो। गांव वाले इसे देखकर हंसते थे, पर रामू के लिए ये दोनों परिवार से बढ़कर थे। रोज की मस्ती। सुबह होते ही तीनों की दिनचर्या शुरू हो जाती। पहले शेरू खेत की सीमा पर दौड़ता, फिर बंदर पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर चढ़कर सूरज को देख हूं हूं करता, जैसे नमस्ते कर रहा हो। रामू हंसते हुए कहता, चलो भाइयों, आज भी मेहनत करेंगे। फिर वे खेत में काम शुरू करते। रामू बीज बोता, बंदर झाड़ियों से घास निकालता और शेरू खेत के चारों तरफ घूमकर जंगली सुअर या नीलगाय को दूर रखता। काम खत्म होने पर रामू उन्हें गुड़ और रोटी देता। बंदर रोटी को छुपाकर अपने पेड़ की डाल पर बैठकर धीरे धीरे खाता, जबकि शेरू पूरा निवाला एक साथ निगल जाता। इस पर बंदर मजाक करता, अरे शेरू, धीरे खा वरना पेट दुख जाएगा। शेरू अपनी जीभ बाहर निकालकर हंसी में भौंकता। रामू भी हंस पड़ता। धीरे धीरे गांव के बच्चे भी खेत में आने लगे। कोई बंदर के साथ खेलता, कोई कुत्ते के साथ दौड़ लगाता। बंदर बच्चों को लटक कर झूला बनाकर देता तो शेरू उन्हें गिरने से बचाता। रामू बच्चों से कहता, जानवर भी दोस्त होते हैं, इन्हें प्यार दो, ये तुम्हें खुशी देंगे। बच्चे तालियां बजाते। कई बार वो शेरू के गले में फूलों की माला डालते। शेरू गर्व से छाती फुलाकर बैठ जाता, जबकि बंदर नकल कर हंसते हुए गिर पड़ता। एक दिन तेज बारिश आई। खेत में पानी भर गया। रामू परेशान था, उसकी मेहनत डूबती दिख रही थी। तभी बंदर पेड़ से कूदकर पानी में उतर गया। उसने बड़े बड़े पत्ते इकट्ठे कर किनारे पर रखे ताकि पानी रोक सके। शेरू ने खेत के चारों तरफ घूमकर देख लिया कि कहीं जंगली जानवर पानी के बहाव से खेत में न आ जाएं। वो पूरे समय सतर्क रहा। रामू की आंखों में आंसू आ गए। उसने दोनों को गले लगाया और कहा, तुम दोनों सच में मेरे रक्षक हो। बारिश थमने के बाद पूरा गांव रामू की मदद करने आया। सबने देखा कि कैसे बंदर और कुत्ते ने फसल बचाई। अब वे भी उनकी तारीफ करने लगे। हफ्तों बाद रात में चोर खेत से अनाज चुराने आए। वे सोचे थे कि अकेला किसान क्या कर लेगा, लेकिन जैसे ही चोर खेत में घुसे, शेरू ने भौंकना शुरू कर दिया। बंदर पेड़ से कूदकर चोरों के सिर पर मिट्टी और पत्ते फेंकने लगा। चोर घबराकर भाग गए। सुबह रामू ने देखा कि उसका अनाज सुरक्षित है। वो भावुक होकर बोला, आज तुम दोनों ने मेरी इज्जत भी बचाई और खेत भी। उस दिन गांव में रामू और उसके दोस्तों की चर्चा दूर दूर तक फैल गई। कई लोग देखने आने लगे। रामू ने एक दिन तय किया, आज काम नहीं, बस खेल। खेत में रंग बिरंगे कपड़े लगाए गए। बच्चों ने दौड़ प्रतियोगिता रखी। बंदर ने पेड़ से झूलकर सबसे पहले नीचे छलांग लगाई और तालियां बटोरी। शेरू दौड़ में सबसे तेज निकला। रामू हंसते हुए बोला, देखो, ये असली खिलाड़ी हैं। बच्चों ने कहा, बंदर तो सुपर हीरो है, शेरू तो फिल्म स्टार है। उस दिन खेत हंसी और खेल से भर गया। शाम को सबने मिलकर खाना खाया। रामू ने कहा, खुश रहो, साथ रहो। एक दिन शेरू बीमार हो गया। वो उठ नहीं पा रहा था। रामू उसकी देखभाल में लगा रहा। बंदर उसके पास बैठा रहता, उसके सिर पर हाथ फेरता। रामू ने गांव के वैद्य को बुलाकर दवाई दिलवाई। कुछ दिनों में शेरू स्वस्थ हो गया। वो धीरे धीरे चलने लगा। उसकी आंखों में कृतज्ञता थी।
उसने रामू का हाथ चाटा और बंदर के कंधे पर सिर रख दिया। रामू की आंखें भर आईं। वो बोला, तुम दोनों के बिना मैं अधूरा हूं। उस रात खेत में चांदनी थी। तीनों एक साथ लेटे रहे, जैसे परिवार के सदस्य एक दूसरे का साथ निभाते। गांव कहता, रामू का खेत सिर्फ खेती नहीं, प्रेम और दोस्ती की मिसाल है। गांव के मेले में रामू, बंदर और शेरू को सम्मान दिया गया। बच्चों ने उनके लिए गीत गाया और रामू ने कहा, हमारी ताकत हमारे रिश्ते हैं, जो प्यार से जुड़े वो हर मुश्किल जीत सकते हैं। में रामू खेत में बैठकर आसमान देखता है। बंदर उसके कंधे पर झूलता है, शेरू उसकी गोद में सिर रखता है। रामू मुस्कुराकर कहता है, हम अलग हैं पर दिल एक है, यही असली दोस्ती है।